नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार न्यूज प्लस पर। आपके साथ में प्रीता चौहान। आइए अब हम आपको दिखाते हैं आज की बड़ी खबरें। स्टार न्यूज प्लस पर बनी रहिए आप मेरे साथ। ऐसी ही बड़ी खबरों को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। मूसलाधार बारिश, जमकर बरसे मेघ। बिलाड़ा में हुई जोरदार मूसलाधार बारिश, किसानों के और आमजन बिलाड़ा वासियों के चेहरे पर आई रौनक। बेहाल गर्मी से मिली निजात, हुआ ठंडा मौसम। मूसलाधार बारिश में युवा, बच्चों, महिलाओं में बारिश ने किया स्नान और जोरदार आनंद लिया। घरों पर पनाले पड़ी, जगह जगह बारिश की वजह से बिलाड़ा शहर हुआ जलमग्न। 1 घंटे तक बरसे इंद्र भगवान। देखिए स्टार न्यूज प्लस के लिए जोधपुर के बिलाड़ा से त्रिलोक नैनीवाल की ये रिपोर्ट।